अब ये बिल्कुल पक चुका है। जब पकता है तो ये इस तरह का हो जाता है। तो ये अब पका हुआ है। अच्छा, ये जो कच्चा है दोस्तों, इसको मैं तोड़ के दिखाता हूँ आपको। ये देख लें, इसको अगर तोड़ा जाए तो ये देख सकते हैं आप, ये इसके अंदर रस है और ये पक रहा है। अभी इसे मुकम्मल तरीके से पका नहीं है। अब मैं आपको पका हुआ दिखाऊंगा। ये कच्चा हो गया और ये पका हुआ। इसको मैं नीचे रखता हूँ, इसको तोड़ते हैं आप।